हेलो व्यूवर, आपका स्वागत है म्यूजिकल फ्रेंड में। आज मैं बताऊंगा आपको, एक टिप दूंगा कैसे अपने कैसियो कीबोर्ड की आप जो साउंड है उसको उसके फंक्शन से इम्प्रूव कर सकते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा फंक्शन की में। देखिए ये है फंक्शन की, इसको प्रेस करिए और बार बार प्रेस करते रहिए जब तक स्क्रीन पर आपके रिवर्ब ना लिख कर आ जाए। देखते रहिए। ये देखिए सॉन्ग वॉल्यूम, डांस म्यूजिक सिंक, डांस म्यूजिक टेम्पो, डांस म्यूजिक टोन, और ये देखिए रिवर्ब, ये 06 लेवल पर है। इसको आप बढ़ाइए, प्लस आपके ऊपर प्लस की है उसको 10 तक ले जाइए, बार बार प्रेस करते रहिए और ये देखिए 10 तक हो गया है। अभी आप इसका साउंड देखिए। फ्रेंड्स बहुत ही इफ़ेक्टिव है ये, और जो है आपको बाय डिफ़ॉल्ट इसमें ये जब भी आप कैसे उस CTK को आप अपने ऑन करते हैं ये ऑटोमेटिक जो है 06 पे हो जाता है, तो इसको आपको 10 तक करना पड़ेगा। ओके, थैंक यू।